हेलो स्टूडेंट्स, फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल संस्कार ऑनलाइन स्टडी पर। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए इसके साथ हमारा आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है साउंड ऑफ वोवेल आई। साउंड ऑफ वोवेल आई वर्ड्स मींस ऐसे वर्ड्स जिनमें आई साउंड वोवेल आई। चलिए बच्चों हम रीडिंग करते हैं। लेकिन आई साउंड वॉवेल्स में आज हम बहुत सारे साउंड्स की रीडिंग करेंगे। जैसे आई बी इब, आई डी इड, आई जी इग, आई एन इन, आई पी इप, आई टी इट, आई एस इट। चलिए इसके साथ हम रीडिंग स्टार्ट करते हैं। ध्यान से देखिए बच्चों, जो फर्स्ट लेटर है जैसे आई बी है तो सभी में आई बी है लास्ट में और फर्स्ट लेटर उसका अलग। इसकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं हम लोग। आर आई बी, र इब रिब, एन आई बी, न इब निब, बी आई बी, ब इब बिब। नेक्स्ट साउंड है हमारा आई डी इब, एल आई डी, ल इब लिब, के आई डी, क इब किब, बी आई डी, ब इब बिब। मीन्स ध्यान से देखिए बच्चों, ये जो फर्स्ट लेटर है हम इसके साउंड को रीडिंग करते हैं और जो लास्ट में हमारा साउंड होता है वो तीनों वर्ड में एक जैसा ही है। फिर ये अनदर जब हमारा साउंड चेंज होगा तो वो इन सब में चेंज हो जाएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट साउंड आई जी इग, पी आई जी, प इग पिग, प इग पिग, डब्ल्यू आई जी, व इग विग, डी आई जी, ड इग डिग, आई एन इन, आई एन इन, ए आई एन, फ इन फिन, फ इन फिन। एफ का साउंड क्या निकल रहा है? फ। क्या निकल रहा है एफ का साउंड? फ। तो फ और लास्ट का इन, तो फ इन फिन। बी आई एन, ब इन बिन, बी आई एन, ब इन बिन, पी आई एन, प इन पिन, पी आई एन, प इन पिन। नेक्स्ट साउंड है हमारा आई पी इप, एल आई पी, ल इप लिप, एल आई पी, ल इप लिप, जेड आई पी, जेड का साउंड ज, जेड का साउंड ज, और आई पी इप। एक बार फिर से लिसन कीजिए से क्या है? जेड का साउंड ज, आई पी इप, ज ई मिल गया तो क्या बना? जिप। डी आई पी, ड इप डिप। जो हम लोग बोल रहे हैं लास्ट में जैसे मैंने यहाँ पे डिप बोला तो ड, तो ये डी का
bin